Hello everyone, my name is Veva Mangal. I scored 690 out of 720 in NEET UG with the AIR of 746 and with a category rank 53. मैंने जब शुरुआत में अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की थी तब मेरी केमिस्ट्री वीक थी, लेकिन जब मैंने ए के श्रीवास्तव को ज्वाइन किया तो उनके गाइडेंस से और उनके द्वारा सेलेक्टेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस से और डाउट सॉल्विंग से मैंने अपने केमिस्ट्री के स्कोर्स को बूस्ट किया, जिससे मेरी रैंक भी बूस्ट हुई। I want to thanks A.K. Srivastava and Brilliant Tutorials for my success, and I suggest you to join the Brilliant Tutorials and A.K. Srivastava.